हेलो फ्रेंड, मैं इमरान छत्तीसगढ़ से। ये एक गाड़ी है स्विफ्ट। इसमें प्रॉब्लम है, इसका स्टीयरिंग जो है खड़खड़ाने का आवाज़ कर रहा है फ्रेंड। और ये प्रॉब्लम अक्सर जो है 70-80 हज़ार किलोमीटर गाड़ी चलने के बाद जो है ये प्रॉब्लम लगभग देखने को मिलता है। अभी जो है मैं गाड़ी जो है ड्राइव कर रहा हूँ, तो इसका साउंड मैं सुनाता हूँ आपको। ये गड्ढे में बहुत ज़्यादा साउंड करता है, गड्ढे में जाने के बाद। तो देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम निकलता है। मैं टेस्ट ड्राइव के लिए आया था, जाने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है। तो देखिए फ्रेंड, इसमें जो है ये साउंड है। और बहुत ज़्यादा मतलब ड्राइव करने के टाइम जो साउंड आता है ना, तो अच्छा नहीं लगता है साउंड। देख लो, इसमें प्ले है। तो चलो इसको देखते हैं क्या प्रॉब्लम निकल रहा है। इसमें प्रॉब्लम जो है देखो कहाँ है, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये बोल्ट बाहर आ गया इसका। इसका नट फेंका के बोल्ट बाहर आ गया था। ठीक है, यही साउंड कर रहा था। ठीक है, तो इसको करते हैं फिर। ओके, इसमें जो प्रॉब्लम है वही बोल्ट ढीला है इसका। उसको टाइट करने के बाद फिर टेस्ट ड्राइव करते हैं गाड़ी, फिर बताते हैं आपको। ये एक गैरेज में गया था, तो उसने जो है कॉलम चेंज होगा बोला था पूरा। ठीक है, तो मेरे पास आया तो मैंने चेक किया, तो फॉल्ट मेरे को बोल्ट में मिला। बोल्ट उसका जो है ना नट निकल गया है बाहर, और नट निकलने के नाम से ये जो है ना ढीला हो गया। तो इसको टाइट करते हैं अभी, फिर इसको दिखाता हूँ ड्राइव करके। इसमें वो बोल्ट नट लग गया है। ठीक है, ये जो था फ्रेंड, हमारा गाड़ी जो है एकदम परफेक्ट हो गया है। कोई साउंड नहीं है इसमें। ठीक है, जो प्ले था वो भी ख़त्म हो गया।